कोई भी व्यक्ति जो योगी आदित्यनाथ के बगल में खड़ा हो या नरेंद्र मोदी के बगल में खड़ा हो, उसकी फोटो हो, तो होता तो वही है। वही धनंजय सिंह के साथ है भाई। धनंजय सिंह वही धनंजय सिंह है ना जो अंसल में एक मर्डर हुआ। उस मर्डर के बाद पुलिस उनको ढूंढ रही थी और पुलिस पर पूरा दबाव था कि इनको गिरफ्तार करना है। पुलिस उनको ढूंढ ही नहीं पा रही थी और वो जौनपुर में बल्ला से गेंद खेलकर एक क्रिकेट टूर्नामेंट का उद्घाटन कर रहे थे। अगर उनका नाम धनंजय सिंह की जगह मोहम्मद मुबीन होता तो क्या होता? पहले गिरफ्तार हो गए होते। लेकिन गिरफ्तार जब नहीं होते हैं तो कहीं ना कहीं एक शंका, एक संशय तो जाता है कि इनके साथ ये कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है। ठीक, उन धनंजय सिंह के साथ चाहे अमित सिंह टाटा हो, उनका फोटो दिखता है, शुभम जायसवाल है तो उनका फोटो दिखता है।